गंगा नदी में एक ऐसी शार्क पाई जाती है जो पूरी दुनिया में कहीं और नहीं पाई जाती। नेक्स्ट, क्या आपको पता है हमारी उंगली के आकार का भी एक बंदर है जिसका नाम पिग्मी मर्मोसेट है। ये संसार का सबसे छोटा बंदर है। नेक्स्ट, मंगोलिया जाति की एक मम्मी को साल 2014 में 10,000 फीट की ऊंचाई पर खोजा गया था। इस मम्मी में सबसे हैरान कर देने वाली बात ये थी कि इसके पहले हुए जूते आज के एडिडास सूट की तरह दिखते हैं। नेक्स्ट, मेट्रक्स एकमात्र ऐसा पौधा है जिसकी शक्ल इंसान से मिलती है तथा इसे काटने पर बच्चे के रोने की आवाज आती है। ये पौधा अफ्रीका में पाया जाता है। नेक्स्ट, यूनिकॉर्न वास्तव में लगभग 29,000 साल पहले धरती पर मौजूद थे। साइबेरिया यूनिकॉर्न लगभग 6.5 फीट लंबा जिसका वजन 4 टन का था और ये बालों वाले गेंडे जैसा दिखता था। ऐसे फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।